कुत्ता और रोटी। एक गांव में मोती नाम का कुत्ता था। एक दिन उसे सड़क पर रोटी का टुकड़ा मिल गया। वो खुशी खुशी उसे मुंह में दबाकर नदी के पुल से जा रहा था। नीचे पानी में उसने अपना ही प्रतिबिंब देखा और सोचा, अरे, नीचे वाला कुत्ता मेरी रोटी से बड़ी रोटी लिए खड़ा है। लोभ में आकर वो भौंका, भौं। मुंह से रोटी गिरी और पानी में बह गई। मोती बैठा सोचने लगा, सीखा तो कुछ नहीं, ऊपर से लंच भी गया। छा